إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حاضرین جمعہ آج کے اس خطبہ جمعہ میں عاشورا اس دن سے متعلق جو تاریخی حقیقت ہے اس مناسبت سے ایک ضروری بات آپ کے سامنے رکھوں گا عاشورا جو محرم کی 10ویں تاریخ ہے یہ ایک تاریخی دن ہے سال میں جو 355 دن ہوتے ہیں ان میں عاشورا بھی ایک دن ہے لیکن اس دن کی عظمت کی وجہ سے اس دن کو اللہ رب العالمین نے جو ایک تاریخی دن بنائے اللہ رب العالمین نے اس دن کو اپنی قدرت کا ایک مظہر کے طور پر ایک دن بنائے ہیں اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے اس دن کی نسبت اپنی طرف کی ہے ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی کتاب الصیام میں عبداللہ بن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان عاشوراء یوم من ایام اللہ عاشوراء جو محرم کی 10ویں تاریخ ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے سال میں جو دن مقرر فرمائے ہیں ان میں سے ایک دن ہے حالانکہ سبھی ایام اللہ ہی کے ہیں لیکن اس دن کی نسبت اللہ رب العالمین نے اس دن کی اضافت اللہ نے اپنی طرف کی ہے اس کا شرف بتانے کے لیے اس کی عظمت بتانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عاشورا کا روزہ رکھا کرتے تھے اپنی پوری 23 سالہ زندگی جو نبوت کی زندگی ہے اس روزے کی فضیلت اس روزے سے متعلق جو مسائل وہ میرا موضوع نہیں ہے اس لیے کہ یہ باتیں عاشورا سے پہلے بتانے کی ہیں مجھے آج اس مناسبت سے یہ بات بتانی ہے کہ اللہ رب العالمین نے عاشورا کو جو محرم کی 10ویں تاریخ ہے اسے ایک تاریخی دن کے طور پر اللہ رب العالمین نے بنائے ہیں اس سے عبرت لینے کی بات ہے اس سے سبق حاصل کرنے کی بات ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دن کو ایک تاریخی دن بتاتے ہوئے اس کی مقصدیت کو اللہ رب العالمین نے سامنے رکھا آپ ذرا غور کیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں 13 سال تھے آپ عاشورا کا روزہ رکھا کرتے تھے اس لیے کہ قریش مکہ بھی رکھتے تھے دور جاہلیت میں بھی لوگ اس کا اہتمام کرتے تھے صحیح مسلم کی جو کتاب الصیام ہے متفق علیہ حدیث ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں بھی اس روزے کو رکھا لیکن جب آپ مدینہ آئے ہجرت کر کے آپ نے دیکھا کہ یہود کو اس کا اہتمام کرتے ہوئے دیکھا انہوں نے بھی اس کے روزے کو رکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ وجہ پوچھی کہ آپ کیوں یہ روزہ رکھتے ہیں انہوں نے کہا کہ ھذا الیوم الذی اظہر فیہ موسیٰ و بنی اسرائیل علی فرعون اللہ سبحانہ وتعالی نے آج کے دن موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کو اللہ تعالی نے فرعون کے ظلم سے نجات دی اسی مناسبت سے ہم روزہ رکھتے ہیں فَنَحْنُ نَصُومُ تَعْزِيمًا لَهُ اس دین کی عظمت کی وجہ سے یہ جو دن ہے اس دن اللہ رب العالمین نے ہمارے آبا و اجداد کو نجات دی فرعون سے اسی مناسبت سے ہم روزہ رکھتے ہیں صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے جو عبداللہ بن عباس ہی سے مروی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان سے یہ وجہ پوچھی کہ آج کا دن کس کس مناسبت سے تم روزہ رکھتے ہو تو یہود نے اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ھذا یوم عظیم انجی اللہ فیہ موسیٰ وقومہ
وَغَرَّقَ فِرْعَوْنَ وَقَوْمَهُ, आज ही के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा को और मूसा की कौम को नजात दी और फिरौन और उसकी कौम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गर्क फरमाया। फसामा मूसा शाकिरन ला, मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करते हुए रोजा रखा। फनहनु नसूमुहुम, यही मुनासिबत है कि हम भी रोजा रखते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में भी रोजा रखते थे, यहां पर भी आपने रोजा रखा, पहले दिन ही से रोजा मुस्तहब था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रोजे से मुताल्लिक फरमाया और ईमानी गर्मी दिखाई और कहा कि फनहनु अहक्कु व औला बिमूसा मिनकुम, मूसा अलैहि सलाम की मोहब्बत, मूसा अलैहि सलाम की अकीदे से, अकीदे की मुनासिबत से, ईमान की मुनासिबत से, दीन की मुनासिबत से हमारा जो रिश्ता मूसा अलैहि सलाम से ही, हम ज्यादा मुस्तहिक हैं, हम हमारे लिए ज्यादा हक है, हम ज्यादा करीबी मामला रखते हैं कि हम रोजा रखें। और अल्लाह के रसूल ने रखा और रखने का हुक्म भी दिया। आज का जो दिन है वो तारीखी दिन है। आप अलैहि सलाम जब मदीने को आए, यहूदियों के कहने की वजह से आपने रोजा नहीं रखा। छठवीं सदी हिजरी की मारूफ शारी है सही मुस्लिम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद इब्न अली अल माजरी रहमहुल्ला, आपने कहा कि आप अलैहिस्सलाम जब मक्के में रोजा रखते थे तो वो भी वही की रोशनी में, मदीने को आने के बाद आपने रोजा रखा तो वो भी वही की रोशनी में। बस इतनी सी बात थी कि इस हदीस में हकीकत हाल से वाकिफ किया गया है कि अल्लाह के रसूल और यहूद से क्या मामला हुआ, क्या बातचीत हुई, क्या सवाल जवाब हुआ, बस इतनी सी खबर है। यह बात नहीं है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा रखा और महज यहूदियों के कहने की वजह से, ऐसा नहीं है। वही की बुनियाद पर अल्लाह के रसूल ने रोजा रखा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिरौन को गर्क किया, जुल्म कितने दिन तक चल सकता है बताइए, जालिम के लिए कितने दिन है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस दिन को तारीखी दिन बना दिए। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात को कुरान मजीद में बयान फरमाया सूरत इब्राहिम के आगाज में, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि हमने मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की तरफ नबी बना के भेजा, हमने अपनी निशानियां देके भेजी, अपनी आयतें देकर के भेजी और कहा कि तुम बनी इसराइल को, अपनी कौम को शिर्क की तारीखों से निकालकर ईमान के नूर की तरफ लेकर के आए। और अल्लाह ताला ने कहा कि वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, कहा कि अपनी कौम को अय्यामुल्लाह की याद दिलाते रहे। अय्यामुल्लाह क्या है? अय्यामुल्लाह से मुराद ये बनी इसराइल अच्छी तरह जानते थे। मोहम्मद इब्न जरीर तबरी रहमहुल्लाह कहते हैं कि वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, अल्लाह के अय्याम की निशानदही की गई। कहा कि अय्यामुन कानत मालूमतन इंदहुम, वो कौन सी दिन है? बनी इसराइल तो अच्छी तरह जानते थे, वो सिर्फ अल्लाह के इनाम के दिन नहीं, अल्लाह के इनामात एहसानात के साथ साथ अल्लाह ने जो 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 गर्क किया फिरौन को, जो हिलाक किया उसकी कौम को, जो गिरफ्त की अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, जो मुआखजा किया एक जालिम का, बने इसराइल को अल्लाह ने नजात दी और एक जालिम को पकड़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, यह मुराद है वज़ा की तुम भी अय्यामिल्लाह। इसीलिए अबुल कासिम इब्न जुज़ई रहमहुल्लाह, आपकी जो तफसीर है तस्हील उलूम तंजील, उसमें आपने कहा कि इसमें जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, कहा कि वल्लफ़्ज़ु यअम्मु अन्निअम वन्निक़म, ये जो लफ्ज़ वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, अय्यामुल्लाह में अल्लाह रब्बुल आलमीन के एहसानात भी हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन का मुआखज़ा भी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कैसे कमजोर लोगों को नजात दी, कैसे गलबा दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, ये एक जालिम की तारीख है। जालिम कोई भी इंसान हो, सिर्फ हुकूमत चलाने वाले लोग नहीं, चाहे वो इदारे चलाने वाले हो, घर चलाने वाले हो, गली कोचे के हों, बाप जालिम हो, बेटा जालिम हो, बीवी जालिम हो, शोहर जालिम हो सकता है कोई मुंतजिम जालिम हो, कोई हारिसुल बाप जालिम हो, जालिम जालिम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां जालिम की कोई मुतायिन जगह नहीं है। जो भी जालिम है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका मुआखजा करते हैं। सूरह इब्राहिम के आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار। अल्लाह ने कहा
कि जालिम को यह नहीं समझना चाहिए कि अल्लाह उसका मुआखजा नहीं कर रहे, अल्लाह ताला ढील देते हैं, यह अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिकमत बालिगा है। अल्लाह ताला हर एक के लिए एक मुकर्रर वक्त कर रखे हैं, उसे एक मौका देते हैं। आप फिरौन ही को ले लीजिए, अल्लाह ने कहा कि जब उसने कहा अना रब्बुकुमुल आला, उसके बाद अल्लाह ने कहा कि फअखज़हुल्लाहु नकाल अल आखिरति वल उला। अल आखिरति वल उला यह दुनिया और आखिरत से मुराद नहीं, अल उला से मुराद उसका वो पहला कौल है फिरौन का। फिरौन ने अपनी जिंदगी में दो मरतबा बड़े बड़े दावे किए। एक मरतबा उसने कहा कि मा अलिमतु लकुम मिन इलाहिन गैरी, सूरह अल-क़सस की आयत करीमा है। अपनी कौम के लोगों से कहा कि मैं नहीं समझता कि मेरे अलावा तुम्हारे लिए कोई माबूद होगा, मेरे अलावा भी तुम्हारे लिए कोई इलाह होगा। इतना बड़ा दावा, और यह दावा करने के बाद, यह बात कहने के बाद अल्लाह ने उसका मुआखजा नहीं किया। एक लंबी मुद्दत तक अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे छोड़े रहे, यह बात कहने के बावजूद भी। लेकिन एक और वक्त आया जब उसने कहा कि अना रब्बुकुमुल आला, तब अल्लाह ने उसकी गिरफ्त की, और यही है वो फअखज़हुल्लाहु नकाल अल आखिरति वल उला। अल्लाह ने उसका जो मुआखजा किया अल आखिरा, उसका जो आखिरी कौल था उस बुनियाद पर अल्लाह ने मुआखजा किया। जो पहला कौल था उस पर अल्लाह ने मुआखजा नहीं किया उसका। अगर जो पहला कौल था उसका अपने आप को इलाह होने का जो दावा किया था उसने, उसके बाद अगर वो तौबा कर लेते, तौबा कर लेता तो अल्लाह तआला उसे माफ कर देते, उसे बख्श देते। लेकिन अपनी बात पर कायम रहा, यहां तक कि उसने एक और मरतबा भी कहा अन्ना रब्बुकुमुल आला, तब दोनों को मिलाकर के अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गिरफ्त कर ली उसकी। महज पहले कौल की बुनियाद पर नहीं, अल्लाह ने उसे मोहलत दी। मोहलत की तारीख जब खत्म हो गई और दूसरी मरतबा कहा कि अन्ना रब्बुकुमुल आला, तो पहला भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हिसाब ले लिया उससे। तो अल्लाह ने कहा कि वला तहसबन्नल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलुज़ ज़ालिमून इन्नमा युअख्खिरुहुम लियौमिन तशख़सु फीहिल अब्सार। अल्लाह ने कहा कि जालिम को जो एक मोहलत देते हैं अल्लाह ताला, ये ना समझे कि उसका कोई हिसाब किताब करने वाला नहीं। आज का जो दिन है वो इसी मुनासबत से है जो अल्लाह के रसूल ने रोजा रखा। मैं पस मंजर बता रहा हूं आपको, इसलिए कि जुल्म जुल्म है, जुल्म फी नफ्सी तारीकी है। एक हदीस की मुबारका है, मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, सही बुखारी की किताबुल मज़ालिम में और सही मुस्लिम की किताबुल बिर्र वस्सिला में। अब अब्दुल्लाह बिन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हुमा कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अज़्ज़ुल्मु ज़ुलुमातुन यौम अल-क़ियामा। जुल्म को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ज़ुलुमात, ये तारीकियां हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्म को जो तारीकी कही है और कहा कि तारीकी नहीं, कई तारीकियां जमा हो गई हैं। काजी अयाज रहमतुल्लाह के हवाले से इमाम नववी रहमतुल्लाह ने कहा सही मुस्लिम की शरह में कि इसका माना यह है कि कल कयामत के दिन हशर के मैदान में जो अंधेरा होगा, अल्लाह ताला अहले ईमान को जो उनके ईमान की वजह से नूर अता फरमाएंगे और उस नूर की रोशनी में वो तो चल पाएंगे आगे, लेकिन मुनाफिकीन और कुफार वो अंधेरे ही में रहेंगे, उन्हें पता ही नहीं होगा कि उन्हें कहां खड़ा किया गया है, कहां जाने के लिए कहा गया है, सामने क्या है, पीछे क्या है, दाएं बाएं क्या है। ये मुराद है इससे। ज़ुल्म ज़ुलुमात यौम अल-क़ियामा, एक माना यह भी मुराद है ज़ुलुमात का शदाइद, जो कयामत की जो तंगियां होती हैं, कयामत की जो हौलनाकियां हैं, कयामत की जो संगीनी है वह मुराद है। जैसे कि अल्लाह ताला ने सूरह अनआम में कहा कुल मन युनज्जीकुम मिन ज़ुलुमातिल बर्र वल बहर तद्उनहु तज़र्रुअन व खुफिया। इस आयत करीमा में ज़ुलुमात शदाइद के माने में, चाहे वो बहरी मामला हो, बर्री मामला हो, दुनिया के किसी भी खित्ते में हो, एक इंसान को अल्लाह ताला शदाइद से, मुसीबतों से, आफतों से, हादिसात से जो आफियत अता फरमाते हैं, तो कहा कि उनके लिए वो कोई आफियत नहीं होगी, वो शदाइद में घिरे हुए होंगे, कयामत की सख्तियों में घिरे हुए होंगे वो। और एक तीसरा माना भी ये है कि कदम कदम पर उनके लिए मुआखजा होता रहेगा, किसी ना किसी तरह का अजाब होता रहेगा, किसी ना किसी नौयत की उन्हें सजा दी जाती रही होगी। यह मुराद है कि अज़्ज़ुल्मु ज़ुलुमातुन यौम अल-क़ियामा, इंसान जुल्म करके मर जाए, उसका जनाजा उठ जाए, उसे यहां पर कोई पूछने वाला नहीं होगा, लेकिन उसका पूरा हिसाब किताब होगा। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने कहा कि ज़ुलुमातुन ज़ुलुमातुन यौम अल-क़ियामा कहा। सिर्फ इंसान ही नहीं, जानवरों तक का हिसाब किताब होगा, तो मेरा और आपका अंदाजा लगाइए। सही मुस्लिम की एक हदीस है किताबुल बिर्र वस्सिला की,
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहब अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लतुअद्दुन्ना الحقوق الى اهلها يوم القيامه, एक शख्स का यहां पर हक मारता है, किसी का माल ले लेता है, किसी की इज्जत और आबरू पर जो उसके इज्जत आबरू के साथ छेड़छाड़ करता है, किसी ना किसी तरह से जुल्म करता है, आप सासों ने फरमाया कि तुमको उसका हक देना ही पड़ेगा, छुटकारा नहीं उससे, किसी तौर पर भी तुम्हें उसका हक देना पड़ेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ मिसाल के तौर पर नहीं कहा, सिर्फ मिसाल बयान करने के लिए, यह हकीकत पर मबनी है, कहा कि हत्ता युकाद लिश्शातिल जलहा मिन अश्शातिल करना, एक सिंह वाली बकरी, उसने जुल्मन किसी ऐसी बकरी को उसने जो है मतलब मारी हो, इसे सिंह नहीं है, उसका भी हिसाब किताब लेंगे रब्बुल आलमीन, उनके लिए जन्नत जहन्नम का मामला नहीं है। अल्लाह सुभानहू व तआला ने उनके दरमियान इतना हिसाब किताब के मामले को रवा रखे, फिर इंसानों का मामला कैसे होगा, अंदाजा लगाइए, जो कि एक मुकल्लफ मखलूक है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आज हमारे बदन में एक जिंदा दिल रखे हैं, अल्लाह ने हमें होश और हवास अता फरमाए हैं। हम आम तौर पर जुल्म की बात आती है तो हमारी निगाहें हमेशा दूर रहती हैं, फलां बादशाह ने फलां पर जुल्म किया, वो हुकूमत उन पर जुल्म कर रही है, वहां का हुक्मरान वहां की रियाया पर जुल्म कर रही है, वहां का मुंतजिम वहां जुल्म कर रहा है, उस घर का सरपरस्त वहां जुल्म कर रहा है। जुल्म का मामला आता है, सबसे पहले अपनी जात होनी चाहिए, सबसे पहले अपनी शख्सियत होनी चाहिए, अपनी नजात की फिक्र होनी चाहिए। जालिम के खटकरे में सबसे पहले खुद को रखना पड़ेगा कि हम किसी तौर पर किसी पर जुल्म तो नहीं कर रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की किताब रिकाक की हदीस है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन कानत इंदहु मज़लिमतुन लियाखी फलयतहल्ललहु मिन, जिस किसी मुसलमान पर किसी गैर मुस्लिम पर, किसी भी इंसान पर अगर उसने जुल्म किया है, किसी तौर पर भी जुल्म किया है, उसकी मामले को आज ही हल कर ले, यहीं पर खत्म कर दे, उसकी माफी मांग ले, उसका इंतकाल हो गया तो उसके हुकूक अदा करे, उसके हक में दुआ करे, अल्लाह से गिड़गिड़ाए, लेकिन अपना मामला यहां साफ कर ले। इसलिए कि फइन्नहु लैसा सम्म दीनारुन वला दिरहम, इसलिए कि वहां रुपया पैसा देकर के जमानत नहीं ली जा सकती है, वहां छुटकारा हासिल नहीं किया जा सकता है, वहां मजलूम के जेब में 5 रुपए डाल करके दबाया नहीं जा सकता है, वो हमान के खिलाफ आवाज उठाना चाहे उसकी आवाज को बंद यहां किया जा सकता है, वहां किसी की आवाज को बंद नहीं किया जा सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहीं पर अपने मामले को हल कर ले, कब्ल अन युखज़ लिअखीहि मिन हसनाती, कल कयामत के दिन ऐसा होगा इंसान अल्लाह के खातिर, अल्लाह की रजा के खातिर, यहां जो उसने नेकियां अंजाम दी है, जो इबादतें अंजाम दी है, चाहे उसका अकीदा दुरुस्त हो, उसकी इबादतें अच्छी हो, मामला अच्छा हो, ये नेकियां उसके खाते में अल्लाह तआला डाल देंगे, उसको दे देंगे। فَإِن لَّمْ يَكُن لَّهُ حَسَنَاتٌ أُخِذَ مِن سَيِّئَاتٍ لِّأَخِيهِ فَطُرِحَتْ عَلَيْهِ, अगर उसके पास नेकियां नहीं है तो उसके जो गुनाह है वो उसे इस पर डाल देंगे, उसका गुनाह हल्का हो जाएगा, उसके गुनाह इस पर डाल दिए जाएंगे। अब जो तस्वर करके देखिए, दूसरों का छोड़िए, आप अपने आप को सोचिए, मैं अपने आप को सोचूं, क्या मामला होगा कि हमारी नहीं, कि हम किसी और के लिए अंजाम दे रहे हैं और किसी और की गुनाहों को हम अपने ऊपर ले रहे हैं, क्यों? इसलिए कि हमने यहां पर जुल्म किया है। अल्लाह ताला मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। जालिम जालिम होता है और मजलूम मजलूम होता है, मजलूम की जो आह होती है इंसान को तबाह करके रख देती है। अल्लाह ने कितना बड़ा हथियार दिया है एक मजलूम को, कितनी कुव्वत दी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मजलूम को। एक हदीस मुबारका है मुत्तफ़क़ुन अलैह, सही बुखारी में तो कई मकामात पर है, किताबुज़्ज़ुल्म में भी है, किताबुल मज़ालिम में, और फिर सही मुस्लिम की किताबुल ईमान में। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं रज़ियल्लाहु अन्हुमा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम में जब मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु को यमन भेजा तो आपने ज़कात से मुताल्लिक बात करते हुए कहा, इत्तकी दावतल मज़लूम फ़इन्नहा लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाबुन, मज़लूम की बददुआ से बचे, इसलिए कि उसकी जो बददुआ होती है उसके और रब के दरमियान कोई चीज हाइल नहीं है,
क्या इन बातों पर हमें यकीन नहीं है? क्या इन बातों पर हमारा ईमान नहीं है? हम जुल्म करके निकल जाते हैं और उसकी आह हमें लगती है, इस पर हमारा ईमान नहीं है। एक गैर मुस्लिम भी डरता है मजलूम की बद्दुआ लेने के लिए, एक गैर मुस्लिम जिसका अल्लाह पर ईमान नहीं है वो भी इस बात को तस्लीम करता है कि मजलूम की बद्दुआ होती है, लेकिन हमारा ईमान है क्योंकि हमने वही की रोशनी में आपसे हमने इस बात को लिया है। और मजलूम होने के लिए कोई मुत्तकी होना जरूरी नहीं, मजलूम होने के लिए वो नबी होना जरूरी नहीं, वो फाजिर है, वो फासिक है, वो काफिर है, वो गया गुजरा इंसान है, उसका मजलूम होना काफी है उसकी बद्दुआ कबूल होने के लिए। मुस्नद अहमद की एक हदीस मुबारका है और इस हदीस को हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह ने फतहुल बारी में हसन कहा है और शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने सिलसिलतुल अहादीस सहीह में इस हदीस को सही कहा है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह अनु, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अनु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दावतुल मजलूम मुस्तजाबतुन, मजलूम की जो दुआ होती है, मजलूम की जो आह होती है वो अल्लाह सुबहान व तआला के यहां कबूल ही होती है। दो बातें नहीं रखी है अल्लाह सुबहान व तआला ने, उसकी दुआ से मुतालिक तामुल वाली बात नहीं है, दुनिया में मामला नहीं है कि मजलूम की कोई सुने तो सुने, कोई नहीं सुना तो नहीं सुना। अल्लाह के हाथ तो उसकी दुआ मुस्तजाब ही है, सुनेंगे ही रब्बुल आलमीन उसकी दुआ को। वह इन क्या नफाजिरन, भले ही वो मजलूम फाजिर क्यों ना हो, फफुजूरुहु अला नफ्सी, उसकी नाफरमानियां अल्लाह सुबहान व तआला की, हां उसकी इताअत में जो कसूर है, जो नाफरमानी है वो उस पर है, उसका गुना अलग है उसको, लेकिन बहैसत मजलूम के अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी दुआ को सुनते हैं, उसके दिल को ठंडक पहुंचाते हैं, उसकी आंखों को ठंडक पहुंचाते हैं, मजलूम को पकड़ते हैं रब्बुल आलमीन, कल कयामत के दिन से उसका हिसाब किताब कराएंगे। उससे पहले ना वो जन्नत को जाएगा, ना वो जन्नत को जाएगा, ना वो जहन्नम को, ना वो जहन्नम को। एक काफिर होगा, मान लीजिए कि दो काफिर हैं, आपस में लड़ लिए हैं, एक ने एक काफिर पर जुल्म कर दिया है, कल कयामत के दिन अल्लाह सुबहान व तआला जब तक उसके जुल्म का बदला उसे नहीं दे देंगे, दोनों काफिर जहन्नम में नहीं जाएंगे, मजलूम को बहरहाल उसका हक दिया जाएगा, इस दुनिया में ना सही आखिरत के दिन सही जरूर देंगे रब्बुल आलमीन। फफुजूरुहु अला नफ्सी, अल्लाह सुबहान व तआला से दुआ है कि अल्लाह तआला ने इस दिन को नबी की शरीयत के वास्ते से जो बात हमें बताई हैं कि आज का दिन अल्लाह ताला ने अंजल्लाहु फीही मूसा व कौमा व गर्रका फिरऔना व कौमा, अल्लाह ने आज के दिन जालिम को बर्बाद किया है, हिलाक किया, उसको मुआखजा किया, उसका हिसाब लिया, किताब लिया रब्बुल आलमीन ने। अल्लाह ताला मुझे और आपको जालिम बनने से बचाए, किसी तौर पर भी, चाहे हम घर के सरपरस्त हों, महल्ले के हों, इदारे के हों, हम मातहत हों, मातहत रह करके जुल्म करते हों, रियाया हों, हाकिम हों, बेहतर जालिम बनने से अल्लाह ताला हमारी हिफाज़त फरमाए। वह आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।